Thank you. It was amazing. It was amazing. I thoda nervous thi pehle, but then eventually I got into the act and I was feeling so amazing. It was epic. It felt like it was just crazy. I loved it. Yeah, I'm so happy I got to perform. Ha ha. Aapko really? Yeah, that's amazing. Feedback bahut acha hai. People are really surprised that we managed to pull this off in a different language. And you know, the best part is, gana Arabi mein hai. And my target audience was the Arabic audience. But when I see people in India singing along, dancing to it, sending their videos, and although they don't know the language, they're enjoying it. Iska matlab ki music koi language nahi hai music ka. It's from the heart. So I'm just very happy that I managed to bring two cultures together and everyone's enjoying, you know, it doesn't matter whether it's in Arabic, English, Hindi, Chinese, sabko pasand aaya, and I'm very, very grateful. Thank you. Maine gaya gana, which everybody's shocked. So. Oh, okay, we'll have to think about my lyrics. Kya lyrics tha? Ore babre. Wait. I'm so nervous, I forgot my lyrics. نظراتك حمقوني لمساتك سحروني خدوا قلبي وعيوني شوفا فيك تشفيني كلمة منك تحييني والعالمك تهديني اشنو درتي ليا عشقك اثر فيا اشنو درتي ليا عشقك اثر فيا انت الحب والعمر حيد الغبر تمسي مني كيف عدد الغبر Thank you. I'm surprised I just sang for you because I'm not well, my nose is stuffy and I just sang for you. So, excuse me. New Year's ka plan, thank you. New Year's ka plan. Woh ye kaam hai, mera New Year's ka event hai, performance hai Kolkata mein. Sorry. Kaam kar rahi ho New Year's pe. Thank you so much, God bless. Okay. Hello. Good evening, aapko bhi. मैं नॉमिनेटेड था मुझे
बेस्ट डेब्यू का अवार्ड मिला। बहुत ही मज़ेदार था, बहुत ही फनकारों का मॉल था, बहुत ही मज़ा आया अंदर। परफॉर्मेंसेस भी देखने को मिले, टाइगर श्रॉफ ने परफॉर्मेंस की, श्रद्धा ने परफॉर्मेंस की, शबाना जी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला। मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ कि मैं मुझे मौका मिला उनसे इंटरेक्ट करने का और उन्हें मंच पे देखने का। वो बहुत कमाल का बोलती हैं। तो जी हाँ, इट वॉज़ अ लवली इवनिंग। मैंने दो परफॉर्मेंसेज देखी जिसमें से टाइगर श्रॉफ ने बहुत ही धमाकेदार परफॉर्मेंस दिया और श्रद्धा वॉज वंडरफुल एज ऑलवेज। जी, आई हैव बीन स्टाइल्ड बाय अनीशा जैन एंड माफ़ कीजिएगा, आई एम अ लिटिल इग्नोरेंट अबाउट व्हाट आई एम। फिलहाल तो कोई प्लान नहीं है, शायद परिवार के साथ ही मनाऊंगा, दोस्तों के साथ मनाऊंगा। अगर मौका मिले तो कहीं ट्रैवल करने चला जाऊंगा, क्योंकि मेरी सबसे मनपसंद चीज़ है ट्रैवल करना। सो दैट्स अबाउट इट। बहुत ही ख़ास था, बहुत ही मेमोरेबल साल है मेरे लिए। मेरी पहली दो फिल्में इस साल रिलीज़ हुई और मैंने इतनी सारी चीज़ें सीखी इस साल, इतने लोगों से मिला हूँ, सीखा हूँ। तो इट्स अ वेरी स्पेशल ईयर फॉर मी। Well, I wish all the audiences and all the viewers a very, very happy new year. Thank you. Thank you, sir. सर बढ़िया रहा, आई थिंक द ऑडियंस इज एंजॉयड इट। आई हैड परफॉर्म टू हाई रेटेड गबरू, ओ साथी, मुंडिया तो बच के रही और क्या था वो उर्वशी। साल कैसा रहा? बहुत बढ़िया रहा। आई थिंक फॉर मी इट वॉज माई बेस्ट ईयर, खासकर क्योंकि बागी टू thankfully he worked very well at the box office. No, bas star screen awards dekhunga family ke sath. Haan ji, that's not fair to ask. Yeah, they're all so talented really. And I haven't seen any of their films yet. I have to catch up on film watching. Kyunki main shoot kar raha tha to usme busy tha, so I can't comment on that. Thank you very much. Thank you. Aap sabko meri taraf se happy new year and have a very safe and wonderful celebration. Thank you. Okay.
अभी आप डिसाइड करेंगे कैसी थी मेरी परफॉर्मेंस, लेकिन बहुत मज़ा आया. आई थिंक स्टेज पे लाइव परफॉर्म करने का मज़ा ही कुछ और होता है. हेलो एवरीवन, हेलो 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 हेलो. आई थिंक बहुत टाइम के बाद बातें कर रहे हैं, तो बहुत मज़ा आया स्टेज पे परफॉर्म करके. स्त्री जो मेरी फिल्म है, यस, तो बहुत ही अच्छा लगा. आई फेल्ट रियली रियली हैप्पी. बहुत ही स्पेशल फीलिंग है जब आप एक इतने यादगार फिल्म का हिस्सा हैं, तो मैं बहुत खुश हूँ एंड आई हैव लॉट्स ऑफ फन ऑन स्टेज. डेफिनेटली जब आपकी फिल्म को लोग प्यार करते हैं, पसंद करते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है. बहुत ही स्पेशल फीलिंग है, क्योंकि आई थिंक ऑडियंसिस का प्यार मिलना बहुत ही डिफ़िकल्ट है, बहुत डिफ़िकल्ट होता है. और स्त्री को सबने बहुत सारा प्यार दिया, आप सबने भी बहुत सारा प्यार दिया, द मीडिया ऑल्सो रियली गिव सो मच लव. सो टू ऑल ऑफ यू, एवरी सिंगल वन ऑफ यू, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग आवर फिल्म लव एंड एन्जॉइंग इट. थैंक यू सो मच. मेरा आउटफिट है क्रेशा बजाज ने डिज़ाइन किया है. आई थिंक शी इज़ अ वेरी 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 टैलेंटेड डिज़ाइनर. एंड ऑफ कोर्स माई रॉक स्टार्स श्रद्धा नायक और निकिता मेनन ने है मेकअप किया है. तो आई एम वेरी लकी, हैव अ वेरी गुड टीम. आई थिंक दे आर रियली अमेजिंग एंड आई थिंक दैट इतनी तैयारी के साथ आ रहे हैं एंड आई नॉट सीन एनी वंस फिल्म्स इज येट, बट आई थिंक ऑडियंसिस डिसाइड, ऑलवेज द ऑडियंस डिसाइड्स, बट आई होप एवरी वन डज रियली वेल. राइट नो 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 I've come for Screen Awards. I've come here yeah, that's it. That's what I'm here for. Nobody, I don't think anybody is. But yes, it's been quite a season, so I congratulate everybody. And yeah, that's all. Unfortunately, mostly मैं नहीं आ पाऊँगी क्योंकि मैं हैदराबाद में शूट करीऊँगी, but I'm still going to try to come because PC is one of my favorites. She has always been one of my favorites. बहुत टाइम से मैं उनको बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ and a big congratulations to her, of course. हाँ, I think so. आप सबका न्यू ईयर प्लान क्या है? कुछ नहीं. मैं तो, मुझे तो पता है कि हम 31st तक तो शूट कर रहे हैं, उसके बियॉन्ड शूटिंग फॉर साहो इन हैदराबाद, उसके बियॉन्ड आई डोंट नो. आई थिंक इट डिपेंड्स ऑन आप प्रोड्यूसर्स कि वो छुट्टी देंगे या नहीं, पर आई थिंक इट्स ओके. छुट्टी नहीं भी मिलेगी तो शूट इज़ फन. सो या अगर मौका मिलेगा पक्का देखूंगी. हाउ कैन आई से दैट? आप फुल मसाला बनाना चाहते हो? हाँ, मैं नहीं बोलने वाली, बट हैप्पी न्यू ईयर एवरीवन इन एडवांस. विश ऑल ऑफ यू एंड थैंक यू फॉर ऑल योर लव ऑलवेज. थैंक यू. बाला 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 बाला
लास्ट ईयर हिंदी मीडियम थी वो यहाँ नहीं जीती फिल्म फेयर जीती थी इस टाइम स्त्री जीती है एंड आई एम वेरी हैप्पी ही इज़ वन डेब्यू डायरेक्टर बिकॉज इतने होनहार और टैलेंटेड डायरेक्टर और इनका एक बहुत बड़ा स्ट्रेंथ है कि सारी टीम को साथ लेके चलते हैं सो एक्चुअली ये स्त्री का अवार्ड इसका या मेरा नहीं है फिल्म इट्स पूरी टीम जिसने ऐसे सपोर्ट किया शुरू से ना हर मेंबर ऑफ द टीम को बिलीव था और ऑनेस्टली काम किया है और आई थिंक ये पूरा साल वैसे रहा है ना अगर आप देखें अंधाधुन राजी सारी पिक्चरें जो वर्क करी हैं कॉन्टेंट है तो मुझे लगता है इस साल कॉन्टेंट की विक्ट्री है बिल्कुल मैं ये बोलना चाहूँगा कि मैं बहुत ही खुश बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि डेब्यू अवार्ड इस तरीके की फिल्म से मुझे मिला है स्त्री जैसी फिल्म एक डायरेक्टर के लिए डेब्यू ड्रीम डेब्यू होता है तो मुझे लगा जिस तरीके से प्रोड्यूसर्स ने मुझे सपोर्ट किया है जिस तरीके से मुझे फिल्म बनाने का मौका दिया मेरी टीम एक एक टेक्नीशियंस का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सबसे ज़्यादा बड़ा शुक्रिया अदा मैं करूँगा ऑडियंस का जिन्होंने इस तरीके से इसको अपना फिल्म बना के देखी कि उसके आगे मेरे आगे कुछ एक्चुअली सबसे अमेजिंग बात ये थी जब हम सब पिक्चर देख रहे थे और जब हमने जाके गेटी और चंदन में पिक्चर देखी तो जिस तरह से ऑडियंस ने इस पिक्चर को अपनाया है क्लियर हो गया कि इस साल कॉन्टेंट इज़ द विनर और हम बहुत खुश हैं आई मेड अ कपल एंट्री हाँ आए मैं अपन हमने नहीं जी वी गो होम एंड वी हैव अ ब्यूटिफुल रिलेशनशिप एंड आई गो टू वर्क नेक्स्ट ईयर वी बिगिन द ईयर विथ लुखा छुपी विथ कार्तिक एंड कृति एंड पंकज जी अगेन पंकज जी ऑल्सो वन टू नाइट देन वी गो इन टू अर्जुन पटियाला देन वी हैव मेड इन चाइना देन अमर रिलीज इज बाला next year and there'll be one more surprise which we'll announce in the next week so we have a good slate next 2 years of 4 to 5 films a year thank you very much star screen award ke red carpet pe walk kiya maine star ki tarah feel kar raha hu ha ji maine bilkul wo sawal nahi pucha jo tum usse puchte ho ki kya pehen ke aaye ho kisne design kiya kaisa acha lag raha hai ki nahi maine bahut alag alag sawal puche hain logon se wo main nahi bataunga जानना चाहोगे तो देख लेना अवार्ड 31 दिसंबर 2018 रात को 8 बजे शनिवार के दिन थैंक यू